ये दुनिया का सबसे भोला भाला और मूर्ख पक्षी है। मिलिए शुविन स्टार्क से। ये पक्षी अफ्रीका के दलदली इलाकों में पाया जाता है। ये अपनी अनोखी चोंच और आवाज़ के लिए काफ़ी मशहूर है। इसकी चोंच जूते की तरह होती है और इसकी आवाज़ मानो कोई मशीन गन चला रहा हो। इस पक्षी को मूर्ख पक्षी भी कहा जाता है क्योंकि ये पक्षी कई घंटों तक पानी में बिना हिले डुले खड़े रहते हैं और कभी कभी अपना शिकार भी खाना भूल जाते हैं। ये पक्षी ज़्यादातर ज़मीन पर रहना पसंद करते हैं।